हीरो एक्सट्रीम 250R में मेरे को कुछ दिक्कत आ रही है, तब बहुत ही ज़्यादा लाउड साउंड करता है। का जो स्टार्टिंग स्विच है, 3 चीज़ ऑर्डर किया था मैंने, मतलब बहुत ही ज़्यादा दिखाई दे रहा है फिलहाल तो मेरे को। अभी एक दिन के लिए रखना पड़ेगा गाड़ी इसके लिए, तो टोटल जो खर्चा मेरे को लगा। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू वंस अगेन। आई होप यू गाइस एब्सोल्युटली फाइन। तो फिलहाल मैं एक जगह पर हूँ जो कि दोमनी की साइड है। मैं हर वक्त यहाँ पर थोड़ी देर बाद, मतलब कुछ दिनों बाद में आता हूँ, क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है प्लेस। जैसे कि आप देख सकते हो, जिस बारे में मैं बोलना चाहता था, जो मेरा पिछले वाला वीडियो था, मैंने बोला था कि मेरे बाइक में कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम है। तो थोड़ा सा नहीं, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है मेरे को लगा फिलहाल अभी। तो जो प्रॉब्लम है मैं आप लोग को बता देता हूँ। हीरो एक्सट्रीम 250R में मेरे को कुछ दिक्कत आ रही है, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं, इंजन का कुछ दिक्कत आ रहा है। इंजन का दिक्कत क्या है कि वो बहुत ही ज़्यादा लाउड साउंड करता है इंजन से। जब भी मैं थ्रॉटल देता हूँ तो तब बहुत ही ज़्यादा लाउड साउंड करता है। और इसका कुछ मिस गियर होता है, मतलब जितने गियर में जितना पावर जेट होना चाहिए, जितना स्पीड होना चाहिए उतना नहीं हो पा रहा। तो ये दोनों मेरे को प्रॉब्लम फिलहाल अभी लग रहा है इस बाइक पे। तो वही है दो चीज़। और मैं शोरूम गया था, परसों गया था, लेकिन कुछ काम था तो मैंने सेटअप लेके नहीं गया था, तो मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो इस बाइक में इस दो ही प्रॉब्लम है, तो दो प्रॉब्लम मैंने दिखाया था। तो जिस शोरूम से मैंने बाइक किया था उस शोरूम में बस एक ही अंकल है जो एक इस गाड़ी को दिखता है। जो फर्स्ट सर्विस पे जो अंकल था वो अंकल है ना, तो उन्होंने चला के देखा कि बाइक में कुछ प्रॉब्लम जो आ रहा है। मैंने सोचा था कि दो ही प्रॉब्लम है, उन्होंने चला के देखा कि बस दो नहीं 3 प्रॉब्लम है। इसका जो स्टार्टिंग स्विच है ये थोड़ा कभी कभी काम करता है, कभी कभी काम नहीं करता। हालांकि मेरे को कभी आइडिया नहीं लगा, मतलब कभी कभी होता है, हर वक्त नहीं होता। और इंजन का जो साउंड है, मतलब वो इंजन के कुछ बाहर के साइड से आ रहा है। और पावर मिसिंग बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि पावर मिसिंग होता है, लेकिन हर टाइम नहीं होता है ना, कुछ कुछ टाइम में पावर मिसिंग मेरे को लगता है। जितने गियर में जितना होना चाहिए पावर उतना नहीं हो पा रहा है ना। तो मैंने 3 चीज़ ऑर्डर किया था मैंने, जो मेरे को बोला गया कि आप ये 3 चीज़ ऑर्डर दे दो, बाद में आप एक दिन गाड़ी लेके आओ, आपको हम आप एक दिन के लिए गाड़ी आपको रखना पड़ेगा, फिर मैं उसको ठीक कर दूंगा और दूसरे दिन आके आप ले जाना। तो 3 चीज़ मेरे गाड़ी में लगेगा, जो कि है गियर बैलेंसर, स्टार्टिंग स्विच और हेड। जो गियर बैलेंसर है वो थोड़ा इंजन के कुछ, जो गियर बैलेंसर है इंजन के कुछ अंदर नहीं, थोड़ा बाहर, जो कि वाइब्रेशन कंट्रोल करता है, वो चीज़ है। और स्टार्टिंग स्विच थोड़ा ख़राब है, यही चेंज करेगा। और हेड मेरे को फिलहाल कभी आइडिया नहीं हेड कौन सी चीज़ है। तो अभी जब आएगा तभी पता चलेगा कि हेड कौन सा चीज़ है। मेरे को ऐसा लगता है इस साइड में कुछ होगा, इंजन के ऊपर कि इंजन के बाहर कुछ। मेरे को बोला गया कि इंजन के अंदर भी वो कांच है, काम है, क्योंकि वो एकदम अंदर नहीं, थोड़ा बाहर ही। तो उन्होंने कहा कि एक दिन के लिए रखना पड़ेगा गाड़ी इसके लिए, तो देखते हैं। तो टोटल जो खर्चा मेरे को लगा, मेरे को बोला नहीं गया प्रॉपरली, जो मैंने को बोला गया 1,000 के आसपास आपका खर्चा आएगा सब कुछ मिला के, है ना। क्योंकि मेरे गाड़ी में अभी भी वारंटी है, तो वारंटी में थोड़ा क्लेम हो जाएगा और 1,000 लगेगा, तो सही है। तो फिलहाल अभी मेरा बाइक अभी फ़िलहाल ठीक है। तो मेरे को लग रहा है कि सिक्किम का जो राइड है थोड़ा ढीला करना पड़ेगा इसके वजह से। और हालात भी बहुत ख़राब है वेदर का सिक्किम का, और यहाँ पर भी जलपाईगुड़ी में बहुत दिनों से ही बारिश हो रहा है। तो देखते हैं, गाड़ी ठीक हो गया तो इस महीने लास्ट में चला जाऊंगा, और नहीं हुआ तो सोच रहा हूँ कि आसपास जगह कोई ट्रिप दे दूंगा। तो यही था बस जो मैं अपडेट देना चाहता था। तो पिछले वाले वीडियो में मैंने बोला था कि मेरे बाइक में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो यही बस मैंने दिखाया। तो यही तीनों चीज़ मैंने ऑर्डर किया था, तो जो तीनों चीज़ मेरे बाइक में दिखा रहा है फॉल्ट। तो यही था इस वीडियो में। और बाइक तो फ़िलहाल ठीक ठाक ही है, एकदम मस्त चल रहा है। हालांकि मेरे को अभी फ़िलहाल बहुत ही ज़्यादा गियर मिसिंग देखने को मिला है। जब मैं आ रहा था, आने के टाइम में भी मेरे को एक गियर मिसिंग देखने को मिला, मतलब पावर का कुछ गड़बड़ देखने को मिला मेरे को भी। मतलब बहुत ही ज़्यादा दिखाई दे रहा है फ़िलहाल तो मेरे को अभी। तो बहुत दिक्कत आ रहा है, क्योंकि पार्क के साइड में जब जाऊँगा, किसी ऊंची रोड पे जाऊँगा, उस टाइम में गियर मिस कर दिया, पावर मिसिंग, तो बहुत दिक्कत आ जाएगा, है ना। तो सनसेट थोड़ा बहुत ही अच्छा लग रहा है फिर अभी देखने में। और ये हमारा बाइक, जो मैंने बोला था कि मेरे पे कुछ प्रॉब्लम आ रहा था, तो मैंने आप लोग को बता दिया। अभी मैंने फ़िलहाल ऑर्डर दे दिया, तो जब आएगा एक दिन के लिए मेरे को बाइक रखना पड़ेगा, उसके बाद ही ठीक होगा। तो देखते हैं, वो भी मैं अपडेट आप लोग को कर दूँगा। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करके जरूर जाना। और जो नेक्स्ट ट्रिप है मैं बहुत जल्दी लेके आऊँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ट्रिप में, तब तक के लिए बाय बाय।